वेलकम टू वीडियो। सो गाइस आज के हम दोबारा से खेलने जा रहे हैं गरीना फ्री फायर। तो गाइस आज लोन वुल्फ मोड आ चुका है, तो हम उसमें नो इंटरनेट प्रैंक करने जा रहे हैं। तो गाइस देख सकते हो मेरे साथ मेरा दोस्त है गाइस। भाई ये बंदे, अरे भाई टीम अप कर रहा था ये बंदा, भाई मार डाला फिश से। ऐसे ही हम 4 राउंड से ऐसे ही हम 4 राउंड ऐसे ही खेलेंगे गाइस। फिर बाद में सीरियस मोड ऑन होगा हमारा। गाइस ये बंदा, अरे भाई ये बंदा क्या कर रहा है भाई। भाई ये बंदा मेरे पास आ चुका है। बस तो मुक्का दे दे क्या। क्या बोलते हो भाई, इसको मारे क्या भाई। भाई क्या बोलते हैं, इसको मार देगा ये। भाई टीम अप कर रहा है, इसको टीम अप करने दो भाई, इसको टीम अप करने दो भाई। मारो मत मारो मत। मार देगा गाइस। नहीं नहीं, इसको थोड़ा टीम अप करने दे दो भाई। गन गिरा गन गिरा गन गिरा। भाग गया। अरे जोन में क्यों एलिमिनेट हो रहा है। गाइस देख सकते हो कितने अच्छे अच्छे आ गए। हमारा तो दिल ही भर गया। गाइस मेरे को लगता है अभी मारना चाहिए इन लोग को, क्योंकि भाई अभी ये लोग से टीम अप करेंगे फिर हम लोग को गेम खेलने का मोड चले जाएगा गाइस। टीम अप गाइस, टीम अप। अरे भाई ये चचा कहाँ जा रहे हैं चचा। टीम अप चचा। भाई लेकिन ऐसा मजा आ गया ना गाइस। देखो गाइस, गाइस मेरे को लगता है ये लोग आरपीएस गेमर को जानते हैं शायद। गाइस मेरे को यही लगता है। लेकिन गाइस मेरे को लगता नहीं कि सब्सक्राइबर्स रहेंगे, क्योंकि मेरे इतने फॉलोअर्स तो नहीं है। हेलो गाइस, गाइस देख सकते हो, गाइस देख सकते हो। अरे भाई भाई भाई, ये देखो भाई इमोट दिखा रहे हैं हम। गाइस इसको मार नहीं रहे हम, बस ऐसे मजाक कर रहे हैं। गाइस मेरे को लगता है ये भी एलिमिनेट हो जाएगा शायद। इसको फायरिंग का साउंड देते। भाई तुम चले जाओ भाई, अभी इसको मार देते गाइस, क्योंकि अभी फिर टीमअप करते रहेंगे। अरे भाई क्योंकि भाई अभी देखो ना, टीम अप करते रहेंगे फिर खेलने का मजा नहीं आएगा गाइस। टीम अप टीम अप करना अच्छा लगता है गाइस, लेकिन भाई अभी सिर्फ टीम अप करते रहेंगे फिर मर जाएंगे ये लोग। हम लोग भी मर जाएंगे। हाँ भाई, और ये बंदा आ चुका है। अरे भाई बंदा अच्छा खेल तो रहा है भाई। और हेडशॉट भाई। अरे अरे ग्लू वॉल नहीं लग रहा गाइस, लैग हो रहा है यार। गाइस अभी हम रिवेंज लेंगे गाइस। गाइस हमारा पोपट हो गया गाइस। क्योंकि क्योंकि गाइस मैंने उन लोगों को चेता दिया था गाइस, चलो फाइट करते हैं। शायद वो लोग भी समझ गए रहेंगे गाइस। भाई तुम भाई तुम इसको संभालो, मैं इसको संभालता हूँ। अरे भाई भर डाला इसने। भाई ये बहुत ज्यादा डैमेज है भाई। अरे भाई लगता है अभी टीम अप करना पड़ेगा। गाइस तुम्हारा बदला लेगा भाई, रुद्रा भाई तुम्हारा बदला लेगा। अरे और मैं डबल वेक्टर लेने के चक्कर में मैं एक वेक्टर लिया ही नहीं। और पीछे से बंदा आ गया और इसको हेडशॉट गाइस। हेडशॉट पड़ गई गाइस इस बेचारे को। वो कौन बनते हैं हम गाइस। अरे इसको हेडशॉट पड़ा है, बहुत गंदा वाला है, डैमेज करी। और वो टीम अप कर रहा था भाई, ये टीम अप कर रहा था। गाइस जो भी मर रहे भाई टीम अप कर रहे हैं। जैसे हम लोग मरने वाले थे, हम लोग टीम अप करना चालू कर दिए गाइस। हम डालेंगे ब्लाइंड वाला। ओ कोई नहीं हुआ ब्लाइंड। अरे पीछे से बंदा आ गया, पीछे से बंदा आ गया। भाई तुम राइट का संभालो, भाई तुम राइट का संभालो। भाई ओपी ग्रेनेड, भाई ओपी ग्रेनेड। 86 का डैमेज तो उसको ऐसे ही पड़ गया गाइस। और भाई क्या ही खाया भाई वो बंदा, क्या ही खाया गाइस।
गाइस बोलो ना बात। हाँ गाइस, अभी गाइस इधर एक न्यूज़ डाल देंगे जब आएगा वो बंदा। भाई टीम अप कर लेते, भाई टीम अप कर लेते, टीम अप कर लेते, टीम अप कर लेते। भाई देख सकते हो भाई, फिर से टीम अप। भाई वो उसका डर लग रहा भाई, वो जो मलिका बंडल लेके आया भाई, बस वो ना मार दे गाइस। अरे भाई साहब क्रोनो, भाई वो वेलिंची नागिन वाला। भाई आ जाओ भाई, ऐसा आओ भाई, ऐसा आओ भाई, तुम भी लेट जाओ भाई, तुम भी लेट जाओ भाई। 4th नंबर तुम भी लेट जाओ भाई। एक और एक ग्लू, भाई इसमें ग्लू ये चले जाता है भाई, इसमें ग्लू चले जाता है। भाई लेट जाओ भाई, लेटो भाई, इधर लेटो भाई, इधर लेटो भाई, इधर लेटो भाई, इधर लेटो ना, ऐसे लेटो ना भाई। भाई इधर ऐसा लेटो भाई, ऐसा लेटो भाई, ऐसा लेटो भाई। हम लोग मर जाते हैं भाई, हम लोग मर जाते हैं। आ जाओ भाई, भाई जल्दी आओ, जल्दी आओ भाई, भाई भाई जल्दी आओ। स्वयं भाई, भाई जल्दी आओ, मर जाते भाई, मर जाते। चलो भाई, उससे भी जीत, इसको लाइक देते गाइस, इसको लाइक दे देते गाइस। क्या बोलते हैं ये टीम, ये मैच के बाद उन लोग को बुला क्या गाइस? गाइस टीम अप करेंगे हम लोग, टीम अप करेंगे भाई। लगता है ये बंदा ऑफलाइन गया है। नहीं नहीं नहीं, ऑफलाइन नहीं गया है भाई, और पहला वाला बंदा ऑफलाइन गया है भाई। भाई इसका देखो तो, नूब डॉन कौन है भाई? इसका नाम ही नहीं मालूम, नूब डॉन है कि राजा है भाई? भाई 365 गाइस। अरे नहीं, अरे नहीं, अरे नहीं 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 नहीं, नहीं। मैं ग्लू वॉल के चक्कर में भाई ये डाल दिया। बाहर आओ भाई, बाहर आ जाओ भाई, बाहर आ जाओ गाइस। अगर सब मरे तो मैं भी मरता हूँ। मैं ग्लू वॉल के चक्कर में भाई ये डाल दिया। अरे नहीं है मेरे पास भाई, हेल्प पे। अच्छा ये भी मार रही है तो मैं भी मार लेता गाइस। ये क्या डाला भाई? अरे भाई मत मारो भाई, मत मारो। मैंने मार दिया उसको, आई लो। गाइस इसको पहले बुलाते, इसको लॉबी में बुलाते भाई। भाई इसको सिर्फ थोड़ी देर के लिए लॉबी में बुलाते। नहीं। स्क्वाड करो, स्क्वाड करो, स्क्वाड मोड रखो, स्क्वाड।